हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। ये सुबह सुबह का समय है, मॉर्निंग का रूटीन है, थोड़ा बहुत मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस समय जो मैं आपको दिखा रही हूँ, इस समय मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, ठंडी लगी हुई थी। आप देख सकते हैं कितना सारा चीज़ मैंने पहन रखा हुआ है, लेकिन देखिए काम तो करना ही है ना, नहीं तो काम फिर कौन करेगा। तो वही मैं झाड़ू लगा रही हूँ धीरे धीरे करके, और शक्ल सूरत की बैंड बजी हुई है क्योंकि ठंडी लगी थी। बहुत सारा तेल वेल डाल के लगा के रखना रहता है, तो बस वही है, काम धाम तो करना ही करना है। और इस समय पीहू का भी स्कूल जाने का समय रहता है सुबह सुबह का, तो फटाफट सब करना पड़ता है। बाहर पत्ता जो है ना, नीम का पत्ता सब गिरते रहता है, बेल का पत्ता, नीम का पत्ता सब गिरते रहता है, तो उसे सब क्लीन करना पड़ता है मुझे। तो सब साफ़ सफाई रखना पड़ता है, बहुत चारों तरफ जगह में ना झाड़ू लगाना ही लगाना रहता है। तो आप देख सकते हैं मैं पूरी तरह से कवर्ड हूँ, लेकिन काम कर रही हूँ। देख से बाहर ठंडी भी अच्छी खासी, हल्की सी धूप निकली हुई थी इस समय, तो मैं झाड़ू लगा रही हूँ। पीहू को स्कूल भेज दिया है इस समय सब कुछ कर करा के। तो 8:30 तक स्कूल वो चली जाती है। अभी अंकित को फिर भेजना रहता है, तो इस बीच में आधा घंटा का समय मिलता है, तो मैं फिर बाहर झाड़ू वाड़ू लगा लेती हूँ। तो चलिए, और ये सूट जो मैंने वुलन वाला पहना हुआ है वो मीशो का है। दूध रखा हुआ है बाहर। बोल रही है कि फ्रिज के पीछे है। ये कुछ घुसा तो नहीं, उसके पीछे पीछे आ गई हो। घुसा तो नहीं। तो बिल्ली बिल्ली भगाने के बाद सामान जो घर में आया वो मैं निकाल दे रही हूँ, क्योंकि बिल्ली से तो मुझे भी डर लगता है। बिल्ली से ही, कुत्ता बिल्ली मुझे सबसे डर लगता है। तो वो भाग गई है, तब मैं पलंग से नीचे उतरी हूँ, और ये सामान जो आया वो निकाल ले रहे हैं। तो थोड़े ही कुछ सामान लेके आए थे, जो निकाल के बाहर रख दे रहे हैं। और ये देखिए हार्पिक है, और कुछ सब्जी है, और चीनी वगैरह है। तो चीनी हमारे यहाँ ऐसे पैकेट वाले आते हैं, जो इसमें लिखा हुआ आप देख सकते हैं सल्फ़र फ्री करके। ये है चीनी है। और अच्छी चीज़ें ही खानी चाहिए आजकल के हिसाब से, अपने हिसाब से देख के। और ये है कोल्हू वाला तेल जो होता है ना, वो सामने में जो निकाल के देता है तेल, वही वाला है। हमारी दवाई है, मटर पनीर की सब्ज़ी है। और ये है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैंने अभी बनाया है, ये खांसी की दवा है हमारी, जो ख़त्म हो गई है लगभग। देखिए इतना थोड़ा सा बचा है, तो 2 टाइम खाते हैं, सुबह और शाम। ये टुकड़ी टुकड़ी करके देख रहे हैं आप, छोटी छोटी टुकड़ी में है, तो ये सुबह शाम करके खाते हैं। और ये बहुत राहत दिया है खांसी में। मुझे बहुत ज़्यादा खांसी थी, इतनी ज़्यादा कि अब मैं बता नहीं सकती। 3 रातों से मैं सोई नहीं थी। वीडियोस वगैरह में ये देखिए फ्रेंड्स, ये हम खांसी का जो दवा होता है ना, एक तरह से दवा बनाए हैं, और ये इतना इफ़ेक्टिव है कि मैं क्या ही बताऊँ। खांसी का दवा जो है ना। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब। गुड इवनिंग नहीं, नाइट हो रहा है। और मैंने छोटी छोटी सी वीडियो बनाई हुई थी, जो थोड़ी सी रखी थी, वो मैंने इसमें ऐड किया हुआ है, क्योंकि मेरी तबीयत 3-4 दिन से सही नहीं थी, ठंडी लगी थी जैसे आपको मालूम है। तो मैंने वीडियो नहीं अपलोड किया है, और पहले वाले वीडियोस में भी कुछ खास वैसा व्यूज़ है नहीं। तो 3-4 दिन बाद मैं वीडियो बना रही हूँ। और मैं खांसी से बहुत परेशान थी, क्योंकि मुझे लग गई थी ठंडी। और ये देखिए खांसी का जो मैंने दवा बनाया है ये दवा नहीं है, इसमें गुड़ है, अदरक है, हल्दी है, काली मिर्च है, और थोड़ा सा काला नमक है। और ये इतना इफ़ेक्टिव है कि मैं क्या ही बताऊँ। ये बहुत अच्छा सा एक तरह से दवा है, समझ लीजिए। और सुबह शाम एक एक टुकड़ी खाते हैं हम लोग, तो वो बहुत फ़ायदा करता है। कहिएगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर खांसी बहुत ज़्यादा, तब भी ये बहुत इफ़ेक्टिव है, क्योंकि दवा खा के मैं थक गई, और इससे मुझे ठीक हुआ है, बहुत आराम मिल गया है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, राधे राधे, खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। और वीडियो पे जो नए आए होंगे, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। अभी के लिए बाय बाय, राधे राधे सभी को। राधे राधे बोल दो। राधे राधे, राधे राधे।
और बाबू नहीं खाती है कि बाबू को तीखा लगता है। तो अगर आपको खांसी की ये दवाई चाहिए होगी तो आप कमेंट में बताइएगा। दवा क्या है, बहुत अच्छा लगता है खाने में भी। सुबह शाम छोटी छोटी सी टुकड़ी मैंने दिखाई आपको, थोड़ी छोटी छोटी टुकड़ी करके है। तो सुबह शाम खाने से ना बहुत फ़ायदा होता है। तो मेरे हस्बैंड को भी खांसी अभी हो गई है तो वो भी खा रहे हैं, बहुत रिलीफ है। चलिए बाय बाय, अभी रख दूँ मेरे से। और वीडियो बहुत ही ज़्यादा छोटी होगी तो प्लीज़ देख लीजिएगा। चलते हैं, बाय बाय। वीडियो कल से कंटिन्यू करेंगे बढ़िया से। अभी के लिए बाय बाय। और जिनको भी अगर चाहिए होगा तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं वैसे नहीं बना के बताऊँगी, क्योंकि बिना मतलब का मेहनत करूँ और व्यूज़ वगैरह नहीं हो तो वो सही नहीं लगता है ना। उतना मेहनत क्यों करना बिना मतलब का। चलिए बाय।